हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के बारे में। जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या होते हैं, इनके कॉजेस क्या होते हैं, इनके साइंस और सिम्टम्स क्या होते हैं, इनके इन्वेस्टिगेशन कैसे होती है और आखिर में इनके ट्रीटमेंट्स कैसे होते हैं। चाहे आप मेडिकल प्रोफेशनल हो या बस आप जाना चाहते हो, तो बने रहिए हमारे साथ इस कॉम्प्रिहेंसिव गाइड के लिए। व्हाट इज रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस एक ग्रुप होते हैं जो रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करते हैं, इंक्लूडिंग अपर और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स। ये इन्फेक्शंस वायरसेस, बैक्टीरिया या कभी-कभी फंजाई के वजह से होते हैं, जिसकी वजह से ब्रीदिंग और ओवरऑल रेस्पिरेटरी फंक्शन पर असर होता है। कॉजेस ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के कॉजेस डाइवर्स होते हैं। अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस के लिए इन्फ्लुएंजा, राइनोवायरस और कोरोना वायरस जैसे वायरसेस कॉमन होते हैं, जबकि लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस के लिए स्ट्रेप्टोकोक्कस न्यूमोनियाe और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजाe जैसे बैक्टीरिया फ्रीक्वेंट कंट्रीब्यूटर्स होते हैं। एनवायरनमेंटल फैक्टर्स, कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून सिस्टम्स और लाइफस्टाइल चॉइसेस भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस डेवलप होने की ससेप्टेबिलिटी में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। साइंस एंड सिम्टम्स। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के साइंस और सिम्टम्स को पहचान लेना अर्ली इंटरवेंशन के लिए जरूरी है। कॉमन कंप्लेंट्स में कॉफ, सोर थ्रोट, नेजल कंजेशन, रनी नोज, फीवर, फटीग और ब्रीदिंग में डिफिकल्टी शामिल है। सीवियर केसेस में लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस चेस्ट पेन, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। इन्वेस्टिगेशंस। जब सस्पेक्ट होता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हो सकता है, तो कुछ इन्वेस्टिगेशंस हेल्प करते हैं अंडरलाइन कॉज और इन्फेक्शन की सेवेरिटी डिटरमाइन करने में। ये इंक्लूड करते हैं कंप्लीट ब्लड काउंट, वाइट ब्लड सेल काउंट के लिए, चेस्ट एक्सरेज लंग्स को विजुअलाइज करने के लिए और करंट कॉन्टेक्स्ट में वायरल इन्फेक्शंस जैसे कोविड-19 को रूल आउट करने के लिए स्पेसिफिक टेस्ट्स जो रिकमेंडेड प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हैं। ट्रीटमेंट। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस का ट्रीटमेंट एक मल्टीफेसेटेड अप्रोच इन्वॉल्व करता है। वायरल इन्फेक्शंस के लिए सिम्प्टोमैटिक रिलीफ के लिए रेस्ट, हाइड्रेशन और ओवर द काउंटर मेडिकेशंस कॉमनली रिकमेंडेड होते हैं। बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब्ड किए जा सकते हैं और स्पेसिफिक एंटीवायरल मेडिकेशंस सर्टेन वायरल इन्फेक्शंस के लिए अवेलेबल होते हैं। सिम्टम्स जैसे फीवर और कॉफ का मैनेजमेंट एंटीपायरेटिक्स और कॉफ सप्रेसेंट्स के इस्तेमाल को भी शामिल करता है। ये रहा कॉमन प्रेस्क्रिप्शन फॉर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। एंटीबायोटिक्स में हम इस्तेमाल करते हैं टैबलेट कोअमोक्सिक्लेव, जिसका ब्रांड नेम है ऑगमेंटिन, कैलामॉक्स, और इसकी डोसेज है 625 मिलीग्राम दिन में 3 दफा या 1 ग्राम दिन में 2 दफा। दूसरा एंटीबायोटिक है टैबलेट एजिथ्रोमाइसिन, जिसका ब्रांड नेम है मैक्रोबैक, एजोमैक्स, जेट्रो, और इसकी डोसेज है 500 मिलीग्राम दिन में 1 दफा। और तीसरे एंटीबायोटिक है टैबलेट लेवोफ्लॉक्सेसिन, जिसका ब्रांड नेम है लेफ्लॉक्स, लेवोक्सिन, और इसकी डोसेज है 500 मिलीग्राम दिन में 1 दफा। इन एंटीबायोटिक्स में से चूज करना वो डिपेंड करेगा स्पेसिफिक पैथोजेन और इंडिविजुअल पेशेंट फैक्टर्स पे। सिम्प्टोमैटिक रिलीफ के लिए हम इंक्लूड करते हैं कॉफ सप्रेसेंट जैसे सिरप, हाइड्रिलिन डीएम, रेल्टस डीएम या कोरेक्सडी दिन में 2 टीस्पूनफुल 3 दफा, और एंटीहिस्टामीन्स जैसे टैबलेट लोराटिडाइन या टैबलेट फेक्सोफेनेडाइन शामिल करते हैं नेजल सिम्टम्स को एड्रेस करने के लिए। टैबलेट लोराटिडाइन 10 मिलीग्राम, जिसका ब्रांड नेम है सॉफ्टिन, लोरिन, NSA, लोरिल, दिन में 1 दफा, या टैबलेट फेक्सोफेनेडाइन 60 मिलीग्राम और 120 मिलीग्राम, जिसका ब्रांड नेम है फेक्सेट, टेलफास्ट, फेक्सो, दिन में 1 दफा। ये चूज करना है बेस्ड ऑन इंडिविजुअल पेशेंट प्रेफरेंसेस और रिस्पॉन्स। फीवर मैनेजमेंट के लिए हम रिकमेंड करते हैं टैबलेट पैरासीटामोल, जिसका ब्रांड नेम है पैनाडोल, कैलपोल, फेब्रोल,
दिन में 3 दफ़ा। अगर हाई फीवर हो तो 2 टैबलेट्स दिन में 3 दफ़ा। पैरासीटामोल की डोसेज को एडजस्ट करें फीवर की सेवेरिटी के मुताबिक। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के कॉजेस से लेकर सिम्टम्स, इन्वेस्टिगेशंस और ट्रीटमेंट समझना बोथ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स और जनरल पब्लिक के लिए एसेंशियल है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बनिए इन्फॉर्म्ड, रहिए हेल्थी और अगली बार तक ख्याल रखिए।